हाय गाइस, आज हम बनाएंगे चने की दाल का पुलाव या कबूली बोलते हैं। जिसके घर पे भी तो कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। तो सबसे पहले ऑयल गरम कर लेंगे, खड़े मसाले ऐड करेंगे, प्याज हरी मिर्च को ऐड कर देंगे। उसके बाद में सोख किए हुए चने की दाल और टमाटर नमक को ऐड करके अच्छे से फ्राई कर लेना है। पानी ऐड कर देना है जितना आपके राइस उस हिसाब से। यहाँ पे सोख किया हुआ राइस ऐड कर देंगे, नमक चेक कर लेंगे और उसके बाद में हम इसको बिल्कुल पकने के लिए छोड़ देंगे। जब पानी बिल्कुल सूख जाएगा दम कर लेंगे इसको 5 मिनट। तो यहाँ पर हमारा कबूली पुलाव बिल्कुल रेडी हो चुका है। अभी हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे टमाटर की चटनी के साथ और ककड़ी के साथ। आप किस चीज़ से खाते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और किसको पसंद है ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे। अल्लाह।